Hi guys, my name is Sanjita and welcome to my channel. In this video, I am going to talk about 30 days planning strategy. Now that we are left with only 1 month and these coming 3 weeks are going to be very important, very crucial for all the aspirants. And these coming 3 weeks, that is 30 days, can be, you know, the maker or breaker of you qualifying your exam. So now that only 1 month is left and we have two kind of aspirants on our hand at this particular moment. First category, the aspirants who falls in the first category are those who have already completed their syllabus and are just about to start their revision work. And in the second category, we have applicants who have just yet started their preparation. But now the question is, can both of them qualify the exam? The answer is yes, it is possible for both the category of students to qualify the exam, but the only catch is the aspirants who fall in the second category need to, you know, boost up their preparation level, and they need to take it to the maximum level as well in order to get through the exam, because these 30 days are going to be quite tough for those students who have just yet started their preparation. But do not lose your don't lose hope that it's going to be very tough or you cannot do it. You can do it. You just need to implement some right strategies in your preparation. All right. So now that only 3 weeks are left, that is 30 days, you need to divide these 30 days into two parts, that is 20 days plus 10 days. So what you need to do is, in the first 20 days, you should sketch a routine or sketch a timetable according to your convenience. In these 20 days, you need to complete both your paper 1 and paper 2 revision. Alright, only revise. There's nothing left to study mode, or I'm talking about the first category students. All right. So, you don't need to, start, collecting more books or notes will be, it's okay. If you are able to get your hands on short notes or micro notes that you can think of as helpful for you, then you can, make use of it. But other than that, you don't need to, learn more from books and research more from books. No need to waste your time in these 3 weeks. Na aapko pata bhi nahi chalega ki kab khatam ho jayega. So you need to save much time. Whatever time is left, you need to make use of it quite effectively. You should not be spending these in collecting notes and making notes and searching from books and everything. The success mantra is minimum books and maximum revision. Maximum time apna revision mein lagao to aapko bahut zyada fayda hone wala hai. All right. Now the second category of students. Second category students, aapko jitna time lage aap apni preparation mein do per day. Matlab each day agar aapko आपको जितना टाइम मिले, चाहे वो 5 घंटा मिले, 6 घंटे मिले, 7 घंटे मिले, nothing is enough. ठीक है, अब ये मत सोचना कि मैं इतना पढ़ लूँगा तो मेरा हो जाएगा. नहीं, अगर आप भी प्रीवियस ईयर जितना पेपर सॉल्व कर सकते हो उतना करो, जितना आपको समझ आ सकता है वो आप कीजिए. और अभी आपको बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस की ज़रूरत है क्वेश्चंस की. नाउ द प्रैक्टिस कम्स फॉर बोथ द कैटेगरी ऑफ स्टूडेंट्स, फॉर बोथ कैटेगरी 1 एंड कैटेगरी 2. अब प्रैक्टिस कैसे करनी है, हर रोज डेली फॉर द नेक्स्ट 20 डेज यू हैव टू सॉल्व मिनिमम ऑफ 1 प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर, दैट इज 50 क्वेश्चन फ्रॉम पेपर 1 एंड 100 क्वेश्चन फ्रॉम पेपर 2. ठीक है, मैक्सिमम 3 आवर्स ऑफ पेपर ऑफ प्रैक्टिस यू हैव टू for you solving the paper, question paper. Alright, अब इससे क्या होगा ना, you need to habituate your mind. It's very important कि आप अपने mind को और अपने body को, even कि आप 3-3 घंटे exam hall में बैठोगे ना जाके, तो आपका दिमाग और आपकी बॉडी उसके लिए ना रेडी होनी चाहिए. उनको भी प्रैक्टिस करवाइए, सिर्फ आप खुद प्रैक्टिस करने से नहीं होगा, उनको भी हैबिचुएट कीजिए कि वो 3 घंटे एक ही प्लेस पे बैठ सके. जब मैंने अपना प्रिपरेशन के लिए, मैंने ये जो 30 डेज प्लानिंग क्या किया था ना, मैंने उस टाइम पे
3 घंटे मैं रोज सिर्फ और सिर्फ एक क्वेश्चन पेपर सॉल्व करती थी, और उसके बाद जितना भी टाइम बचता था ना, मैं उसको जितने क्वेश्चंस मेरे गलत हुए हैं उसको मैं रिवाइज करती थी, देखती कि कहाँ गलती हो गई, कौन से कॉन्सेप्ट में मुझे नहीं समझ आ रहा है, कि कौन सा शॉर्टकमिंग्स हो गए मेरे, जो क्वेश्चन मेरे गलत हो रहे हैं, तो उनको मैं फिर रिचेक करती थी. और एक चीज़ जो मैंने किया था दैट वॉज इतना ज़्यादा आई वॉज यू नो पैरानॉइड कि कैसे होगा एग्जाम में, क्योंकि उस टाइम पे बहुत ज़्यादा कोविड का बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट गाइडलाइंस थी जब लास्ट ईयर हमारा एग्जाम हुआ था. तो आई इवन यू नो प्रैक्टिस वेयरिंग अ मास्क. सो येस आई ऑल्सो प्रैक्टिस वेयरिंग अ मास्क, क्योंकि बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट गाइडलाइंस थी उस टाइम पे कि बिल्कुल मास्क के बिना एग्जाम्स नहीं दिया जाएगा. तो आई कैरीड माई ओन मास्क, और मैं जो लास्ट 1 month और 10 दिन जितना भी मुझे टाइम मिलता था ना, तो मैं 3 घंटे मास्क पहने ही घर पे प्रैक्टिस करती थी कि मैं इतने देर तक मास्क पहने ही रहूँ, क्योंकि मेरा जो इन्विजिलेटर भी था ना एग्जाम के हॉल में भी, वो इट वॉज़ वेरी स्ट्रिक्ट, क्योंकि 1 second के लिए भी अपना मास्क उतारने नहीं दे रहे थे वो. और इट डिडंट बॉदर मी मच, क्योंकि आई वॉज ऑलरेडी प्रिपेयर्ड फॉर इट. एंड सो मैं आपको भी वही बताऊंगी कि जितना हो सके अपने अपने दिमाग से सोचो कि क्या क्या आपको मुश्किलें उस टाइम पे जाके एग्जाम हॉल में बैठ के आपको फेस ना करना पड़े. तो इसलिए आप खुद को उसी तरीके से ना तैयार करो, मेंटली फिजिकली बोथ. ऑलराइट, नाउ प्रैक्टिस सेशंस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जैसे मैंने पहले भी बोला. तो आप एक खुद का एक टाइम टेबल बना लो, जैसे मैंने अपने 60 डेज प्लानिंग स्ट्रैटेजी में बताया था कि डूज एंड डोंट्स, क्या क्या नहीं करना है. तो क्या नहीं करना है तो आपको पता ही होगा कि अभी आई होप कि अपने अपने सोशल मीडिया एंड ऑल उनसे थोड़ा सा दूरी बनाए रखा होगा. और क्या करना है, तो सबसे जितना हो सके क्वेश्चंस कलेक्ट कीजिए, क्वेश्चंस सॉल्व कीजिए, क्वेश्चंस के पीछे की थ्योरी समझिए कि क्वेश्चंस कैसे बन रहा है. और अपना जितना भी आप टाइम दे सको, मे बी इट्स 5 hours, मे बी 6 hours, मैं ये नहीं बोलूँगी कि आप सुबह उठ के पढ़ो कि रात को उठ के पढ़ो. सुबह उठने से इतना बेहतर होता है कि आपके पास पूरा दिन होता है प्लान करने के लिए अपनी स्ट्रैटेजी, और पूरा दिन प्लान करने के लिए होता है कि मैं आगे जाके क्या क्या करूँगा. बट डजेंट मैटर, ऐसे बहुत से एस्पिरेंट्स हैं जो जिनको अपना जॉब देखना होता है, अपना घर देखना होता है, तो आप रात को भी पढ़ते हो तो इट शुड नॉट बी एन इशू. तो जब भी आप पढ़ो, आप मेक श्योर कि 3 घंटे आप क्वेश्चन सॉल्व कीजिए, और उसके बाद 1 घंटा आप देखिए कि अपने कितने क्वेश्चंस गलत हो रहे हैं. नाउ क्वेश्चन सॉल्व करके आपको क्या देखना है, किस बेसिस पे आपको जज करना है कि विदर यू आर एबल टू यू नो गेट 60% करेक्ट आउट ऑफ 100 क्वेश्चंस. ठीक है, 100 क्वेश्चन हो कि 150 क्वेश्चंस हो, जितना भी आपके 3 घंटे में आपने एक पेपर सॉल्व किया हो, बट ये देखिए कि आप वेदर यू आर एबल टू क्वालिफाई द 60% मार्जिन. अगर 60% आपने क्वालिफाई कर लिया है ना, तो इट्स गुड. उससे ज़्यादा ही करने की कोशिश कीजिए, उससे नीचे थोड़ा मुश्किल हो जाएगा. और एक क्वेश्चन ये नहीं है कि बस मैंने यू नो 2019 का पेपर सॉल्व कर दिया तो बस हो गया. नो, आज किया फिर सॉरी माय कैमरा कीप्स डाइंग ऑन मी. सो व्हाट आई वाज सेइंग इज जितना ज़्यादा हो सके प्रैक्टिस पे ध्यान दीजिए, रिवीजन कीजिए. ये मत सोचिए कि बस मैंने फॉर एग्जांपल 2019 का क्वेश्चन पेपर आज सॉल्व किया तो फिर मैं बस एक बार सॉल्व करके ख़त्म. नहीं, उसको रिवाइज करना है, उसको बाद में फिर से आपका जब ये 20 days 20 question पेपर्स हो जाए, उसके बाद फिर 10 days में आपको वही क्वेश्चन फिर से सॉल्व करना है. रिवीजन और रिवीजन ही सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है गाइस इस टाइम पे. मैक्सिमम रिवीजन एंड मिनिमम बुक्स, ठीक है, ये बिल्कुल आपको मंत्रा याद रखना है. ऑलराइट, और ये बोलूँगी कि जितना ज़्यादा हो सके आप 3 घंटे खुद रोज़ खुद से प्रैक्टिस करने की कोशिश कीजिए, ऑनेस्टी मेंटेन करके कोशिश कीजिए. ये नहीं कि बस क्वेश्चन देख लिया, आंसर देख के फिर यू नो सॉल्व करके खुश हो गए कि हाँ मेरे 60% आके, बिल्कुल नहीं. खुद के मेहनत से ऑनेस्ट रहिए तो बिल्कुल आपको बहुत ज़्यादा फायदा होने वाला है. ऑलराइट, नाउ कमिंग टू द सेकंड कैटेगरी ऑफ स्टूडेंट्स जिन्होंने सिर्फ अभी अपना प्रिपरेशन स्टार्ट किया है. तो आई होप कि आप ज़्यादा इधर उधर ना ढूंढ के आप यू नो कुछ कोई रिलायबल अगर सोर्स हो आपको मिले तो आप उनसे बिल्कुल कोई कोर्स ले लीजिए, या फिर आपको जिससे भी आप रिलायबल लगे आपको उनसे आप हेल्प लीजिए. बिल्कुल अभी खुद से सेल्फ स्टडी करने का बिल्कुल टाइम नहीं है. सेल्फ स्टडी कीजिए, बट जो आपको नोट्स कलेक्ट करने हैं, जो आपको मटेरियल कलेक्ट करना है, अगर आपके पास वो बुक्स है तो बिल्कुल उनका पूरा पूरा लाभ उठाइए. बट अगर वो भी नहीं है, आपको मटेरियल्स चाहिए, रिसोर्सेज चाहिए, तो जहाँ से भी आपको रिलायबल सोर्स लगे तो यू गेट इन टच विद देम एंड गेट द हेल्प
एज सून एज पॉसिबल, ठीक है? और उसके बाद फिर आपके लिए भी वही है कि जितना हो सके जल्दी ख़त्म करने की कोशिश कीजिए, जितना कंप्लीट करने की कोशिश कीजिए, और उसके बाद फिर आप भी प्रीवियस ईयर पेपर साथ ही साथ सॉल्व करने लग जाइए, ठीक है? प्रीवियस ईयर पेपर्स ही है ऐसा जो यू नो, मैं ये पहले भी हर वीडियो में बता चुकी हूँ और मैं फिर से कहूँगी कि प्रीवियस ईयर पेपर जितना हो सके उतना आप सॉल्व कीजिए। ऑलराइट, सो यही था आज का वीडियो। बहुत ज़्यादा बोलने का नहीं था, मैं इसको शॉर्ट ही रखना चाहती थी क्योंकि भी ज़्यादा वीडियो बनाने का और सोचने का टाइम नहीं है बिल्कुल। बट बिल्कुल आप जितना हो सके उतना रिवीजन कीजिए, अपने रिवीजन पे ध्यान दीजिए, प्रैक्टिस क्वेश्चंस पे ध्यान दीजिए, क्वेश्चन का पैटर्न समझिए, ठीक है? सबसे ज़्यादा आपको रिवीजन किस चीज़ पे ध्यान देना है कि कैसे क्वेश्चंस ना बार बार आ रहे हैं, जैसे रिपीटेटिव क्वेश्चंस बार बार बनते हैं, किस टाइप के बनते हैं, उन क्वेश्चंस का ना कॉन्सेप्ट समझने की कोशिश कीजिए। जब आप चार पांच सॉल्व क्वेश्चंस कर लोगे ना, मॉक टेस्ट दे लोगे, तो फिर आपको समझ आ जाएगा कि इस टाइप के क्वेश्चंस ना बहुत ज़्यादा बनते हैं। जैसे अभी एनटीए का फेवरेट क्वेश्चन बन गया है, कैसे कि एक सिंपल सा स्टेटमेंट दे देंगे और फिर उसके नीचे 6-7 ऑप्शंस दे देंगे और फिर आपको बताना है कि कौन सा फेवर में है और कौन सा फेवर में नहीं है, तो आपको वो ढूंढना पड़ता है। तो ऐसे क्वेश्चंस को सॉल्व करने का बहुत ही एक सिंपल सा वे है कि आपको या तो जो ऑप्शन दिया है ना वो सारे जो जो सही आंसर है वो सारे एक दिशा में जाएंगे, सो वो सारे एक डायरेक्शन में बात करेंगे, और जो भी नहीं होगा वो बिल्कुल ही ऑपोजिट हो जाएगा, ठीक है? तो आपको थोड़ा सा भी उस चीज में अगर आइडिया हो तो आप उसको अपनी समझ से सॉल्व कर सकते हो। और अभी का जो टाइम है बिल्कुल इसको लाइटली मत लीजिएगा, जितने भी टाइम बचा है, काफ़ी टाइम कम बचा टाइम है, तो उस पर आप अपना प्रिपरेशन पे ध्यान दीजिए। इवन लेस देन 1% गेट थ्रू द JRF, तो वो यू नो आंकड़ा आप स्टैट अपने दिमाग में रखिएगा, कट ऑफ दिमाग में रखिएगा। मैंने अपने टेलीग्राम चैनल में 2020 का जो कट ऑफ मार्क्स था वो शेयर कर रखा है, तो वो कट ऑफ बिल्कुल आपको क्लियर करना है जो भी सब्जेक्ट पे हो आप। पेपर वन आपका तो जनरल पेपर सबका सेम ही होता है, बट पेपर टू आपका जो भी हो आपको वो कट ऑफ देख के आपके दिमाग में रखना है कि इस कट ऑफ से ना 1-2% ज्यादा ही आने वाला है, तो मेरी प्रिपरेशन इतनी होनी चाहिए कि इस कट ऑफ को तो मैं छू लूं। ऑलराइट, तो ये मंथ एक मंथ है, इस एक मंथ में इधर यू कैन ब्रेक इट और यू कैन मेक इट, सो ट्राई हार्डर, वर्क हार्डर एंड ट्राई टू मेक इट। ऑलराइट, सो दैट्स ऑल फॉर द वीडियो। अभी मैं जितना ज़्यादा हो सके उतने वीडियोज लाने की कोशिश करूँगी एंड I will try my best and it's on you to try your best too, and I will see you in my next video, so keep preparing.